हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फन एंड लर्न। तो फ्रेंड्स, क्या आप लोगों को भी ट्राईग्राफ में प्रॉब्लम होती है? क्या आप लोगों को समझ में नहीं आता कि ट्राईग्राफ में हम लोग कैसे प्रोनाउंस करें और कैसे बच्चों को सिखाएं? तो आज मैं आपको बहुत इजी वे में सिखा रही हूँ। URE, ये 3 लेटर्स है पर इसकी साउंड सिर्फ एक है। 3 लेटर्स URE, इसकी साउंड है योर योर योर। For example, pure, sure, lure, secure. Alright friends, तो देखते रहिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। पार्ट 2 वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इसको रीड कैसे करते हैं। ऑलराइट, बाय बाय।